तिब्बत में मंगलवार सुबह 7.1 तीव्रता का ताकतवर भूकंप आया। चीनी मीडिया के मुताबिक अब तक 100 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है, कई घायल हुए हैं। ये आंकड़े अब तक बढ़ने की आशंका है। भूकंप प्रभावित इलाकों से जो तस्वीरें आई हैं उसमें नुकसान को साफ देखा जा सकता है। ये भूकंप स्थानीय समय के मुताबिक सुबह 9 बजे के करीब आया था। कई इमारतें गिर गई जिनका मलबा चारों तरफ फैल गया। और बीबीसी ने स्थानीय लोगों से बात की है जो ये कह रहे हैं कि फिर से झटके आने के डर से इमारतों के अंदर जाने से उन्हें डर लग रहा है। इस भूकंप का केंद्र तिब्बत के धार्मिक शहर शिगात्से में था। दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट एवरेस्ट भी यहीं से नजदीक है। भूकंप के झटके नेपाल की राजधानी काठमांडू समेत भूटान और उत्तर भारत तक महसूस किए गए। और चीनी मीडिया का कहना है कि पहाड़ी इलाकों में गांवों में सैकड़ों घर गिर गए हैं और वहां पानी बिजली की सप्लाई भी कट गई है। इन इलाकों में तापमान 0 डिग्री सेल्सियस से कम है। चीनी सेना ने इस इलाके में राहत बचाव का काम शुरू कर दिया है। प्रशासन भूकंप से हुए नुकसान का अंदाजा लगाने की कोशिश कर रहा है और दूर दराज के इलाकों में लोगों तक मदद पहुंचाने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। और भूकंप से किन इलाकों में ज्यादा नुकसान होने का अंदेशा है, इस पर जानकारी दे रही है बीबीसी संवाददाता लॉरा बेकर। When you're looking at even how to get there, the Air Force, the Chinese Air Force are using... ये जगह माउंट एवरेस्ट के एकदम पास है। तिब्बत के दूर दराज के इलाके में यहाँ पहुँचना आसान नहीं है। चीनी सेना ने मानव रहित ड्रोन का इस्तेमाल कर इस इलाके का मुआयना किया है ताकि राहत कर्मियों को बताया जाए कि कहाँ जाना है। यहाँ कोई ऊंची इमारतें नहीं हैं जो ढह गई हैं, बल्कि पहाड़ी इलाके में कम ऊंचाई वाले घर हैं जिनमें रहने वाले लोग प्रभावित हुए हैं। राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने पहले ही निर्देश जारी कर दिए हैं। उन्होंने आदेश दिया है कि ऐसे इंतजाम किए जाएं कि प्रभावित लोगों को पानी, बिजली और छत मिल सके। हम आने वाले कुछ घंटों में यहाँ और राहत कर्मियों को आते हुए देखेंगे। चीन इसके लिए पहले से तैयार है क्योंकि पहले भी कई बार वहाँ पर भूकंप आता रहा है, तो उन्हें पता है कि कैसे काम करना है। वो भी ये जानते हैं कि इन इलाकों में जल्दी और सुरक्षित कैसे पहुँचा जा सकता है। ये कुछ ऐसी स्थिति है जिसका सामना वो पहले कई बार कर चुके हैं। इस इलाके में भूकंप आते रहते हैं, लेकिन बीते 5 सालों में आया ये सबसे ताकतवर भूकंप है। साथ ही बीते 4 घंटों में यहाँ कम से कम 40 भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। Powerful earthquake they have seen in the last 5 years, and also there have been at least 40 aftershocks in the last 4 hours alone. और इस भूकंप के झटके नेपाल और भारत में भी महसूस किए गए। नेपाल में लोग सड़कों पर भागते हुए नजर आए और एक बार फिर सबके जहन में साल 2015 के भीषण भूकंप की यादें ताज़ा हो गई। नेपाल से इस बारे में जानकारी दे रहे हैं बीबीसी संवाददाता संजय ढकाल। आज सुबह आए तेज भूकंप के बाद नेपाल की राजधानी काठमांडू में लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। झटके महसूस करने के बाद कई लोग डर के मारे घरों से भागते हुए निकले। हालांकि ये जगह भूकंप के केंद्र से दक्षिण की ओर सैकड़ों किलोमीटर दूर है। इमारतें हिल गईं और पेड़ों से भी पक्षी उड़ते दिखाई दिए। जान बचाने के लिए कई लोग भागते दिखे। ऐसी भी खबरें आई हैं कि काठमांडू में लोग छतों से कूदे और घायल हो गए। सब कुछ हिल रहा था, मैं तो डर गया। मेरा घर बहुत पुराना है तो हम जल्दी से बाहर निकल आए। बाहर भी हलचल थी। वहीं दक्षिणी नेपाल में दर्जनों स्टूडेंट्स बेहोश हो गए, जिनका स्थानीय अस्पताल में इलाज करवाया गया। दोपहर तक नेपाल में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं आई थी, लेकिन इस भूकंप ने साल 2015 में आए भूकंप की यादें ताजा कर दी। लोगों को वो तबाही याद आई और वो इन झटकों से घबरा गए। साल 2015 में भी मैं इसी दुकान में थी। उस वक्त जोरदार भूकंप आया था। आज तीव्रता कम थी मगर हम सब डर गए। जैसे ही पेड़ हिलने लगे, पक्षी भी चहचहाने लगे। लेकिन हमें डर है कि अभी और झटके आ सकते हैं। डर है कि अगला झटका आए तो उस वक्त हमारे बच्चे स्कूल में ना हों। पहाड़ी इलाकों में भूकंप की वजह से हिमस्खलन होने और बांधों के छलकने का भी डर सताने लगा। हालांकि अभी तक ऐसी कोई खबर नहीं है। अभी पर्वतारोहण का सीजन शुरू नहीं हुआ है, इसलिए कम ही पर्यटक मौजूद थे।